अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे कि मैं अली डिनो बलोच एक नई व्लॉग के साथ आपके साथ मुखातिब हैं। और ये आज के दिन हमारे यहाँ पीढ़ी लगती है माल मवेशी वगैरह की, बकरे और बकरियों की। हम भी बकरे लेने आए हुए हैं इधर। सुबह सुबह से सवेरे निकले थे, ठीक है, ठंड में, और इसी की वजह से हमको ये जैकेट वगैरह पहने हुए हैं। और सुनाएं कैसे हो आप लोग, उम्मीद है कि खैर खैरियत से होंगे। हम इधर बकरे वगैरह लेने के लिए आए हुए हैं। और ये हमारी दूसरी व्लॉग है, वो कल की व्लॉग भी आप लोगों ने देखी होगी, इंशाल्लाह आपको पसंद आई होगी। लेकिन अभी हम इधर ये ले रहे हैं बकरे वगैरह। भाई सईद अली ने भी बोला कि बकरे लें यार, ठीक है, इसी हिसाब किताब से इसी के लिए इधर आए हुए हैं। ये हमारे यहाँ माल की पीढ़ी लगती है, थोड़ा सा दूर है हमसे, 2-3 किलोमीटर का फासला है। और सुनाएं गाइज, आप कैसे हो, ठीक ठाक हो? ये एक जो बैल है वो छुड़ा के गया एक बंदे का। इधर ओ बंदे मार दिए उसने। बंदों के ऊपर चढ़ गया। ये बैल का छोटा सा बच्चा है, वो निकल के गया है, उनके हाथ से छुड़ा के गया, ठीक है, उसी से रस्सा निकल गया उसका। एंजॉय करो दोस्तों। गया वो उस तरफ, बड़े बैल खड़े हुए हैं उस तरफ गया, उसने शायद तो लिया था और उसी के हाथ से छूट गया, वो गया उधर। और सुनाएं कैसे हो आप, उम्मीद है ठीक ठाक हो गए, खैर खैरियत से। ये आज का दूसरा व्लॉग है। प्लीज़ यार सब्सक्राइब करो हमारी चैनल को, शेयर करो और घंटी को दबाओ ताकि हमारी हर व्लॉग आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा है वो फिर ना आ जाए इधर, ठीक है, इसी की वजह से 2-3 बंदों को उसने जो है वो दबोच लिया, ठीक है, उनके ऊपर से चला गया। मेरे ख्याल में पकड़ा है, मेरे ख्याल में अभी मालिकों ने पकड़ा है, ठीक है। ये भी एक बड़ी बात है नहीं कि उनके हाथ से छूट गया। और शुक्र है अल्लाह का कि कोई भी ऐसा बड़ा हादसा नहीं हुआ, ठीक है। और सुनाएं कैसे हो आप, ठीक ठाक हो? प्लीज़ यार फॉलो करो और सब्सक्राइब करो, हमारी सपोर्ट करो, हेल्प करो यार। ये मेरे भाई वो बछड़ा आ गया, आपको दिखाते हैं वो बछड़ा, ठीक है। ये लेके जा रहा है भाई, इनके हाथ से छूट गया था, ठीक है। ये बछड़ा है, बैग किमरा करके आपको ये भाई है, इसको ये पकड़ा हुआ था, ये लेके जा रहा था। ये बैल है, ठीक है, ये बच्चा है, छोटा सा बैल का बच्चा है, ठीक है। और इस भाई से छूट गया, इसी ने बहुत मज़े की है इधर, ठीक है। काफ़ी लोग इधर उधर भागने लगे। और सुनाएं भाई, उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। ये हमारे यहाँ पीढ़ी लगती है, ठीक है। वो दूर जो है वहीं पर बैल खड़े हुए हैं, बैलों का सिस्टम है इधर, जो है ये बकरे वगैरह हैं। और सुबह सुबह का टाइम है। बड़ा मज़ा कर दिया यार बैल ने। और सुनाएं, ये हमारे यहाँ रोड के करीब ही है पीढ़ी लगती है, ठीक है। ये रोड है इधर, ठीक है, आने जाने का रोड है, ठीक है। ये गाड़ियाँ जा रही हैं। और पहले ये रोड पे लगती थी, फिर यार ये गाड़ी वालों के लिए प्रॉब्लम हो जाती थी, ठीक है, आने जाने में प्रॉब्लम होती थी। इसके लिए ये जो है कि अभी ये जो पीढ़ी के मालकान हैं, उन्होंने रोड की साइड पे अपनी जो ज़मीन है वो इस बार उन्होंने वो गंदम का कास्ट इधर तकरीबन नहीं किया, कम किया, उसके लिए पीढ़ी के लिए जगह छोड़ दी ताकि गाड़ियों को कोई भी तंगी ना हो। अभी अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ियों को कोई भी तंगी नहीं हो रही आने जाने में। हाँ यार, सॉरी खांसी ज़ुकाम वगैरह का सीज़न चल रहा है यार,
ठंड बहुत है, इसके लिए आपको रोड का भी विज़िट कराएं कि अभी रोड क्लियर है, बिल्कुल कोई मसला नहीं रोड के साथ, ठीक है। आने जाने में कोई दिक्कत नहीं, हाँ आने जाने में कोई भी दिक्कत नहीं है। अभी रोड बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, रोड बिल्कुल क्लियर है, मसला ही नहीं। अभी जो है कि नीचे बना हुआ है सिस्टम बकरों वगैरह का, माल मवेशी वगैरह का नीचे सिस्टम बना हुआ है। अभी इसके हिसाब से अभी रोड को कोई आने जाने वाले को कोई दिक्कत नहीं है, कोई तकलीफ़ नहीं है, खुला हुआ है रोड बिल्कुल। अभी थोड़ी देर के बाद जा रहे हैं उधर, आपको बैल वगैरह बड़े माल मवेशी का भी आपको विज़िट करवाते हैं, ठीक है। जैसे कि दोस्तों अब हम बड़े माल मवेशी के तरफ आए हैं, ठीक है, आपको विज़िट करवाते हैं। इधर यहाँ पर एक बैल आया हुआ है, माशाल्लाह, उसकी खूबसूरती भी देखें और मालकों की मेहनत भी देखें, वो भी आपको विज़िट करवाते हैं। ये है बड़े माल मवेशी वगैरह की साइड, आप माशाल्लाह इसको देखें, ये माशाल्लाह है। पता नहीं कितना मांग रहा है ये चाचा, सफ़ेद दाढ़ी वाला, इसके पास है ये गायें वगैरह हैं, ठीक है। इधर पर छोटे बड़े माल की जो है मंडी लगती है यहाँ पर। ये क्या लड़ेगी क्या, ये भैंस लड़ रही है यार, हाँ ये भैंस आई हुई है, ये देखो माशाल्लाह, माशाल्लाह कहो, इसको भी माशाल्लाह करो यार। इसके ऊपर बहुत मालिकों ने मेहनत की हुई है। ये मालिक है इसका, इसने मेहनत की हुई है इसके ऊपर। ये माशाल्लाह गाय अच्छी सी आई हुई है, ठीक है, मेरे ख्याल में तो ये। इधर भी भैंसों के कटे बंधे हुए हैं छोटे से। ये गाय वगैरह, ये बैल है छोटा सा। क्या लड़ेगा क्या, लड़ना मत यार, छोटा सा व्लॉग बना रहा हूँ, ऐसे ना हो कि व्लॉग के चक्कर में कोई मेरा हाथ पाँव तोड़ दे तू। देखो भाई हम कितना रिस्की काम कर रहे हैं आपके लिए दोस्तों, फिर भी आप सब्सक्राइब नहीं करोगे और फॉलो शेयर नहीं करोगे तो फिर तो यार देखो नहीं, फिर तो मज़ा नहीं होगा नहीं। ऐसी अच्छी वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंचते रहेंगे, आप फॉलो करोगे। ये भी एक हिसाब से हमारी पीढ़ी की खूबसूरती है, ठीक है। ये भाई दरख्त लेके आया, ठीक है, बड़े दरख्त बाइक पे लेके आया। बड़ी बात ये है नहीं, देखो भाई के बड़े 10 दरख्त बाइक पे लेके आया, माशाल्लाह। ये देखो यार, हर चीज़ एक साइड पे और माशाल्लाह इस चाचे की ये जो बाइक पे मेहनत है, और ये एक साइड पे, हर चीज़ को छोड़ो, ये जो इसने लगाया हुआ है माशाल्लाह परचम, ये परचम यार बिल्कुल हर चीज़ से अलग है। चाचा जी आपकी सारी गाड़ी और हमारी आपकी सारी ज़िंदगी एक तरफ, ये चीज़ एक तरफ। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह ये प्याज का बीज है, ठीक है, इसको कास्ट करते हैं, उसके बाद ये बड़ा होके ये प्याज जो आप हम बोलते हैं ना प्याज, वो यही है, ठीक है। एक बहुत अनमोल चीज़ आ गई हमारे पीढ़ी में, बिल्कुल ये मंडी में आ गई। ये शहद है मेरा भाई, बिल्कुल एक नंबर शहद है। यहाँ पर एक चाचा जी था, उसके पास था ये तकरीबन 1 किलो हो जाएगा, 4 से 5 हज़ार इसका बोल रहा है। शहद है मेरा भाई, शहद बिल्कुल कुदरती ये चीज़ है। ये परिंदे वगैरह भी मिलते हैं यहाँ पर, ठीक है। ये कबूतर ये भाई लोग लेके आए हैं। भाई कितना बोल रहा है एक का? एक का 200 का एक परिंदा।